अस्सलाम वालेकुम जी। तो दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टाइपिंग कैसे करनी है। हमारे बहुत से दोस्तों का ये सवाल है कि हम टाइपिंग तो काफ़ी देर करते रहते हैं लेकिन हमारी स्पीड इंक्रीज़ नहीं होती। तो आइए उसके लिए बेस्ट गोल्डन रूल्स तो आज हम आपको बताएंगे, उससे आपकी स्पीड इंशाल्लाह इंक्रीज़ हो जाएगी। तो उसके लिए सबसे पहले हम चलते हैं अपने टाइपिंग मास्टर में। इससे हम ये सीखने की कोशिश करेंगे कि कीबोर्ड से हम कैसे अपनी स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं। ये कीबोर्ड भी हम अपने सामने ले आते हैं। सबसे पहले आपने ये करना है कि बगैर बाजुओं की चेयर इस्तेमाल करनी है। मतलब ऐसी चेयर लेनी है जिसके बाजू नहीं, मतलब आर्म्स नहीं। उससे क्या होगा कि टाइपिंग करने के दौरान आपकी कोहनियाँ ईजी रहेंगी और उसी से आपके हाथों की मूवमेंट कीबोर्ड के ऊपर इजीली हो सकेगी। दूसरा तरीका आपने क्या अपनाना है कि कीबोर्ड को नहीं देखना। हमारे अक्सर दोस्त ये करते हैं कि टाइपिंग करने के दौरान कीबोर्ड को देखते रहते हैं। इससे क्या होता है कि उनका कंसंट्रेट हट जाता है अपनी स्पीड से। लिहाजा आपने अपने कीबोर्ड को बिल्कुल नहीं देखना। तीसरे नंबर पे आपने अपने हाथों की उंगलियों को होम रो के ऊपर रखना है। कीबोर्ड के ऊपर होम रो कौन सी है? A, S, D, F और J, K, L सेमीकोलन। आपने स्टार्ट में होम रो के ऊपर अपने हाथों को रख लेना है और अपना सारा कंसंट्रेट अपनी स्क्रीन पे करना है और अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर देनी है। टाइपिंग के स्टार्ट करते हुए आपने इजी होके बैठना है, अपने आप को स्ट्रेट रखना है। आपने ना ज़्यादा तन के बैठना है कि बिल्कुल सीधे होके बैठ जाए और ना ज़्यादा झुक के बैठना है कि बिल्कुल झुक के स्पीड करने लगे। इसीलिए आपने बिल्कुल स्ट्रेट बैठना है, अपने जिस्म को ढीला छोड़ देना है। और सबसे ज़्यादा जो अहम बात है वो ये है कि आपने अपनी एक्यूरेसी पे ध्यान देना है और कीबोर्ड को बिल्कुल नहीं देखना, बस स्क्रीन के ऊपर अपनी स्पीड के ऊपर कंसंट्रेट करना है आपको। इससे क्या होगा, आपकी एक्यूरेसी ज़्यादा आएगी, आपकी स्पीड ज़्यादा आएगी और आप ज़्यादा डे टू डे अपनी स्पीड को इंक्रीज कर सकेंगे। सबसे ज़्यादा फोकस आपने अपनी एक्यूरेसी पर देना है। और सबसे जो बड़ी बात जो मैं बार बार आपको बता रहा हूँ वो ये है कि कीबोर्ड को आपने बिल्कुल भी नहीं देखना।